गाइस, ये लड़का वीडियो को देखता, हिट के टमाटर के ऊपर ट्यूब लगाकर 24 घंटे के लिए छोड़ देना है तो वह टमाटर नरम हो जाता है। लेकिन इस बंदे को इस वीडियो पर बिल्कुल भी यकीन नहीं होता और घर पर ट्राई करने लगता है। सबसे पहले यह एक टमाटर को ले लेता है और उसके ऊपर ट्यूब डालकर पूरे हिस्से पर लगा देता है और उसको डिब्बे में डालकर 24 घंटे के लिए छोड़ देता है। क्या ये नरम हो पाएगा? इससे पहले आप लोग उन लोगों को खूब भर भर के लाइक और कमेंट करते हो जो आपको माँ और पापा की कसम देते हैं, लेकिन मैं आपको लाइक एंड सब्सक्राइब के लिए किसी की कसम नहीं दूंगा। गाइस, जब देखा गया तो टमाटर नरम हो चुका था, लेकिन उस बंदे की चोरी पकड़ी जाती है क्योंकि इस बंदे ने दूसरे टमाटर को अंदर डाल दिया था।